हेलो एंड वेलकम टू परम क्योर। आज हम कफ़ एंड कोल्ड के पार्ट 3 में एक और आसान रेमेडी जानेंगे। अगर आपको कफ़ एंड कोल्ड के साथ साथ आपके गले में भी खराश है तो उसके लिए हम पहले पैन में 1 कप पानी लेंगे और ये मुलैठी होती है, इस तरह से आसानी से मिल जाती है मार्केट में। इसका इतना सा पीस आपने लेना है और इसको उस पानी में डाल देना है और इसको कवर करके सिम पर आपने 5 मिनट्स के लिए बॉईल होने देना है। 5 मिनट बॉईल होने के बाद आप गैस को बंद कर दें और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब ये ठंडा हो जाए, हल्का सा ल्यूकवार्म रह जाए, उस वक्त इसको छान लें। इसको छानकर इसमें 1 चम्मच शहद मिक्स कर लीजिए। इस तरह से शहद मिक्स करके इसको अच्छे से घुल जाने तक मिला लें और इसे दिन में 2 बार पिएं। आप देखेंगे आपके गले की खराश और आपका डाइजेशन और आपकी स्किन और आपका खांसी जुकाम, इन सब में आपको इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर मेरी बताई हुई रेमेडी से आपको फ़ायदा पहुंचता है तो प्लीज़ कमेंट्स में मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।